हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आपको खांसी, जुकाम, सर्दी की बहुत ज़्यादा समस्या बन गई है, तमाम दवा खाने के बाद भी खांसी, जुकाम से छुटकारा नहीं मिल पा रहा है, खाँसते-खाँसते आपका दम ही घुट जाता है, लेकिन खांसी जाने का नाम ही नहीं लेती। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा लेकर आए हैं, जिससे आपकी खांसी, जुकाम एवं सर्दी बिल्कुल छूमंतर हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि वो घरेलू नुस्खा क्या है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये पौधा जिसका नाम बिसौंटा है, जो कि आपके खेत खलियान या फिर झाड़ियों के पास आसानी से मिल जाता है दोस्तों। सबसे पहले आपको इन बिसौंटे के पत्तों को तोड़ कर ले आना है। लगभग 20 से 30 पत्ते तोड़ने हैं दोस्तों। अब इन पत्तों को साफ पानी में धो लेना है। इसके बाद एक भगोने में 1 गिलास पानी डाल लेना है और इन पत्तों को भगोनी में डालकर चाय की तरह से अच्छी तरह गर्म करना है, जब तक कि 1 गिलास पानी आधा गिलास ना रह जाए। जब पानी आधा गिलास रह जाए, तब इस पानी को किसी बर्तन में छान लेना है। अब इस पानी को सुबह-शाम गुनगुना पीना है। ऐसा 2 से 3 दिन करने से आपकी खाँसी, जुकाम बिल्कुल छूमंतर हो जाएगी दोस्तों।